हैंसोनिक HD20 अनबॉक्सिंग होने जा रहा है, जो बहुत अच्छा हैंसोनिक है। ये देखिए संग में एडेप्टर मिला हुआ है। संग में मिनरल बुक मिला हुआ है, जिससे शेडिंग समझ में आएगा। इसका शेडिंग ऐसे इसमें दिया हुआ है। बहुत ही अच्छे पेड प्लेयर है हमारे राजू भैया। बहुत अच्छा ही हैंसोनिक का टोन बनाते हैं। ये देखिए, यहाँ पर यूएसबी का जोड़ सकते हैं, यहाँ पर कंप्यूटर से कनेक्ट किया जा सकता है। ये आउट है, इन है, ये मैक्सी नहीं। देखिए एल मोनो, छोटा मोनो, हाई है, फुट है। ये बैग देखिए, देखिए अभी यहाँ से कनेक्ट किया जा रहा है। हेडफोन दे वाला